हेलो दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम पपीता का रेसिपी बनाकर आपको दिखाएंगे। पपीता को हमने छील कर कट कर लिए, पपीता को छील कर कट करके रेडी कर लिए हैं। इसको अच्छा से धोकर साफ़ कर लिए। अब चलिए हम आगे वीडियो स्टार्ट करते हैं। मसाला इसका हम सब मसाला को हम तैयार करते हैं, क्या क्या इसमें डालना है। मसाले में हमने लहसुन अदरक लिए हैं छीलकर, और प्याज और सारे मसाले, धनिया मिर्ची हल्दी जीरा गोलकी सब हम रेडी कर लिए हैं। प्याज को हम कट करके रेडी कर लिया। पपीता को जो हम छील के रखे थे उसको हम उबालने के लिए कुकर लिए। एक कुकर में सारे पपीता को इसमें हम डाल देंगे, और डालकर गिलास से 1 गिलास पानी डाल दिए और सारे पपीता इसमें हम रख दिए। अब इसको हम कुकर को हम इसमें बंद करके और गैस पर चढ़ाएंगे। गैस पर चढ़ा के ढक्कन लगा दिए। अब हम गैस पर इसको चढ़ा दिए। गैस 1 सीटी हम इसमें लगाएंगे, ताकि सब पपीता बहुत सॉफ्ट होता है, ज़्यादा सीटी लगाने से ये गल जाएगा, इसलिए हम 1 ही सीटी लगाए हैं। अब देखिए मेरा पपीता उबाल के रेडी हो गया है। हम इसको छान के एक कटोरा में रख लिए। अब एक इसको हम रेडी कर लिए। चलिए आगे हम कढ़ाई गैस पर चढ़ाकर इसको हम आगे वीडियो स्टार्ट करते हैं। कढ़ाई को हम गरम कर दिए, इसमें हम तेल डाल दिए। सरसों तेल हम डालें, आप कोई भी तेल में बना सकते हैं। और सरसों तेल मेरा गर्म हो गया, इसमें हम 1 चम्मच जीरा डाल दिए। जीरा अब चटक गया, अब इसमें हम डाल दिए पत्रक, 2 पत्रक डाल दिए। अब 2 लाल मिर्च हम डालेंगे इसमें टेस्ट आने के लिए हम लाल मिर्ची डाल दिए। लाल मिर्ची डाल के इसको हम थोड़ा सा इसको पका देंगे, ताकि इसका टेस्ट, इसका फ्लेवर आ जाए। अब हम इसमें डालेंगे प्याज जो कट करके रखे थे, वो सारे प्याज हम इसमें डाल देंगे। प्याज को इसमें हम डाल के अब इसको अच्छा से चलाएंगे। चलाकर इसको हम फ्राई करेंगे जब तक ये प्याज सॉफ्ट ना हो जाए, तब तक हम इसको चलाते रहेंगे। आराम से इसको भूनते रहेंगे और ढक ढक के हम इसको भूजेंगे और बढ़िया से हम इस चलाएंगे इसको। अब हम चलिए, अब मेरा प्याज अब रेडी हो गया है। मेरा प्याज अब रेडी हो गया। इसमें हम जो अदरक लहसुन का पेस्ट बना के रखे हैं वो इसमें हम डाल देंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिए। अब इसको हम थोड़ा सा पानी भी इसमें डाल देंगे, ताकि मसाला मेरा अंदर से पकड़े नहीं। अब थोड़ा सा हम आधा कटोरी, थोड़ा सा छोटा कटोरी से है, पानी डाल दिए। पानी डाल के मिला दिए इसको। अब इसमें हम डालेंगे 1 चम्मच, 1.5 चम्मच हम हल्दी पाउडर डालेंगे इसमें। 1.5 चम्मच हल्दी पाउडर। आप जितना बना रहे हैं सब्जी उसी अनुसार से डालिए। हम जितना बनाए इसी हिसाब से हम डाल रहे हैं। 1.5 चम्मच मिर्ची पाउडर डाल दिए, और धनिया पाउडर हम 1 चम्मच डाल दिए। 1.5 चम्मच धनिया पाउडर भी डाल दिए हैं इसमें। धनिया पाउडर डाल के अब इसमें हम नमक डाल दिए। नमक अपना स्वाद अनुसार डालिए, जितना बना रहे हैं सब्जी उसी हिसाब से नमक डालिए। हम अपना अंदाज से इसमें नमक डाल दिए हैं। नमक डाल के अब इसको बढ़िया से हम चलाएंगे, इसको ढक ढक के पकाएंगे, ताकि मेरा प्याज पूरा मसाला पूरा तैयार हो जाए। इसमें हम थोड़ा सा डाल दिए हैं काश्मीरी मिर्च पाउडर, आधे 1 चम्मच छोटा चम्मच से, इसका फ्लेवर अच्छा आने के लिए। अब इसको हम ढक के अब इसको पकाएंगे जब तक मसाला मेरा सॉफ्ट ना हो जाए, तब तक हम इसको पकाएंगे। और जब मेरा भुजा गया, अब 5 मिनट पर हम 5 मिनट 2 मिनट के पर हम इसको चलाते रहेंगे, ताकि मसाला मेरा अंदर से पकड़े नहीं। अंदर से मसाला पकड़ने से टेस्ट ख़राब हो जाता है। कोई भी चीज़ बनाइए मीडियम ताव पर बनाइए तो ठीक है। ज़्यादा फुल ताव पर बनाने से पकड़ लेता है सब्जी, तो टेस्ट ख़राब हो जाता है। इसलिए हमने मीडियम ताव पर बना रहे हैं। अब मसाला मेरा लगभग तैयार हो चुका है। अब हम वो जो उबाल वाला छान के रखे थे पपीता, उस इसमें हम रख दिए। अब पपीता को रख के मिलाएंगे, बढ़िया से मिलाकर इसको थोड़ा देर और पकाएंगे, ताकि सारे मसाला और पपीता में मैंने अंदर से मिल जाए, ताकि मसाला सब घुल जाए इसमें, तब अच्छा टेस्ट आएगा। इसको पपीता डाल के भी हम फिर से अच्छा से फ्राई करेंगे। अच्छा से फ्राई करके अब हम चलिए फिर से हम इसको ढक दिए। ढक के फिर से हम इसको फ्राई करेंगे, जब तक कि मेरा इसमें कलर नहीं आ जाए। दोस्तों, पपीता की सब्जी हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। इसे डॉक्टर भी बताते हैं खाने के लिए, और इसमें विटामिन भी होता है, शरीर के लिए बहुत अच्छा फायदेमंद है। इसलिए पपीता की रेसिपी आप एक बार ज़रूर बना के अपना घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा, और अपने परिवार के साथ बनाकर खाइएगा।
अब इसे हम अच्छी तरह से भून लेंगे। अब मेरा ये भून लेंगे तो अच्छा तरह से भून कर अब इसको चला देंगे। थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा से भूनने से ना टेस्ट अच्छा आता है, इसलिए हम इसको थोड़ा और भूज देते हैं, अच्छा तरह से फ्राई कर देते हैं। अब मेरा ये हो चुका है सब्जी। अब इसमें हम गरम मसाला 1 चम्मच डाल दिए और इसको फिर से हम मिला देंगे अच्छा से, ताकि गरम मसाला का टेस्ट पूरे सब्जी में मिल जाए अच्छा तरह से। अब हम चलिए, हम सब्जी हो चुका है। अब धनिया पत्ता से हम इसको सजा दिए हैं। धनिया का टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है और सब्जी का देखने में भी बहुत अच्छा लगता है और खाने में भी टेस्टी लगता है। धनिया डालने से, कोई भी सब्जी में धनिया डालने से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब सब्जी मेरा बन के रेडी हो गया। अब हम गैस बंद कर दिए। गैस बंद करके अब हम इसको एक कटोरा में सब्जी को हम निकाल के रख लेते हैं। एक कटोरा में निकाल के देखिए कितना अच्छा बन के, अब रोटी पराठा नान किसी चीज़ के साथ आप खा सकते हैं। बहुत अच्छा। वीडियो को आप अपना घर में एक बार सब्जी बनाकर अपना घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो मेरा आपको सब पसंद आए तो लाइक और शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, ताकि सभी वीडियो आपके पास पहुंच सके। धन्यवाद।